वीडियो और आपका आज ही वीडियो स्वागत है। आज वीडियो हम लेकर आए हैं, उसकी सजेशन हमें दी है दिवेश ने और वीडियो का टाइटल है इनसाइड इंडिया फर्स्ट ऑल फीमेल कमांडो यूनिट। इंडिया फर्स्ट ऑल फीमेल कमांडो है मौजूद। मैं लगता है मेरी नजर वीक हो, मुझे लग रहा है कि उसे नंबर चेंज करना चाहिए। बिल्कुल, कल रात को मुझे एक दोस्त ने रीडिंग ले दिया, वो भी नहीं था सी तरह पढ़ा जा रहा। हाँ, फिर बाकी में जाकर चेंज करो। एनीवे गाइस, अभी हम देख लेते हैं ये वीडियो, लेकिन इससे पहले इस वीडियो के चैनल का ओरिजिनल लिंक आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें इनके चैनल को। उसके अलावा हमारे ब्लॉगिंग चैनल का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक भी हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। चलिए देख लेते हैं ये वीडियो। Meet the Virangana, India's first all-female commander. Wow! Look at this guy, unnecessarily trying to create a girl's outfit as if this girl would be able to make a difference. They are Assam's first line of defense against eve teasing and harassment. कि ऐसा कुछ होने से मुंह बंद मत रखिएगा और डरना नहीं है, कुछ ना कुछ एक्शन करना चाहिए। Some enlisting in the face of great personal sacrifice. মানে সেইটো কথাটো শুনি পেলাই তেতিয়া মানে সিহঁতে মোক বহুত বেয়া বেয়া মানে গালি দিছে। তো কথা কৈ পেলাই মোক কৈছে যে তেল ঢালি পেলাই মই তোক মাৰি পেলাম, তই মানে কি হেৰি ইয়াৰ পৰা ওলাই ৰুমৰ পৰা ওলাই আহ বুলি কৈছে। বৰ্তমান এতিয়া আমাৰ ছোৱালীবিলাকে অকল যে সৰস্বতী বা লক্ষীৰে ভেজ ল'ব এনেকুৱা নহয়, দুৰ্গা আৰু কালিমাৰো ৰূপ ধৰিব লাগিব। Assam's female warriors. Guwahati. The Virangana are commandos who are specially trained to tackle offences against women. They have distinctive black and purple uniforms and patrol the streets of Guwahati to help maintain the peace. Wow. Assam's rate of crime against women was 3 times the national average in 2019. Out of every 1 lakh Assamese women, at least 177 had faced some kind of attack that year, according to India's official crime data. The Virangana are hoping to lower that number. Their training takes place at a remote camp in the hills outside of Guwahati. Brute journalist Neeti Upadhyay was given special access to see exactly what these female commandos go through to prepare for duty. আমি তো ডেইলি ৰাতিপুৱা 4:30 বজাত উঠি যাওঁ। যেতিয়া আমি পাব্লিক আছিলোঁ যেতিয়া, তো তেতিয়া তো 4:30 বজাত ইমান জলদি, তো তেতিয়া ট্ৰেইনিঙৰ পৰাই সবেই এতিয়া গমেই পায় যে 4:30 বজাত আমি উঠিবই লাগিব। আম গোয়িং টু ব্ৰাছ মাই টিট। এটা ব্লেক ড্ৰেছটো দেখিবলৈ যিমান ভাল হয়, সেই ড্ৰেছটো পাবৰ কাৰণে তাতকৈ আৰু আমি সাংঘাতিক কষ্ট কৰিবলগীয়া হয়। In 2012, the Virangana was formed out of necessity. Crime was on the rise, and it was going to take something drastic to make a difference. Some police personnel were skeptical. I mean, look at this guy, unnecessarily trying to create a girl's outfit as if this girl would be able to make a difference. Bula ready? Mujhe ye bahut acha lagta hai. That kind of skepticism used to be galore. I won't say it's not there anymore. It is there, but then Virangana is respected now. They have earned it, like, you know, by way of discharging very high quality duty. The Virangana battalion only accepts around 50 new recruits every year. In advanced training, the women learn how to handle weapons in sensitive situations. Maintain control during a domestic riot and execute hand-to-hand combat. Virangana kunbai bonim kole bonibo noare jikono training karane prothom training ka khali motivation kara etor mane sahan sakito ami saoje ba eta training se kiman loke kam koribo pare
कमांडर अभी थोड़ी तैयार हो जाते हैं। হয় ট্ৰেইনিংটো বহুত কষ্টকৰ হয়, যেতিয়া মানে কেতিয়াবা আমি কাম কৰি থাকোঁতে ভাগৰি যাওঁ তেতিয়া মনটো অলপমান বেয়া লাগে। যেতিয়া মনটো বেয়া লাগে তেতিয়া মানে নিজকে আমি আৰু কৰোঁ যে আমাতকৈ আৰু বহুত এনেকুৱা মানুহ আছে যে বহুত কষ্ট কৰি মানে কাম কৰি খায়, তো যদি সিহঁতে পাৰে আমি কিয় নোৱাৰিম। The Virangana unit specialty, the silent drill, a complex memorized routine only performed by the US Marines. Silent drill is a khub eta khuniya ta skill mane raizok dekhabo pora. While the end result looks effortless, the rigorous training does not come without risks. Mm-hmm. Many of the girls have suffered injuries on the job. Hongi, obviously. That touch when I have been gumaya tha, aap log vishwas nahi karoge. Yahan pe mera abhi bhi daag hai, cut mark hai. Itna sara, matlab silai nahi para, lekin bahut sara blood bhi nikla tha. Idhar mein daag bhi hai. Kisi kisi ka kandhe mein toota, kisi ka idhar mein laga, kisi mera yeh mein laga. Uske baad sikhne ka, matlab first time matlab acha hi nahi laga tha. Nahi sikhna ye. Baad mein. सीख सीख के मतलब जब आने लग गया ना, हाँ सर ये करना है, हम लोग को करना है, मतलब मजा आ गया, मतलब करके आ। In the field, the recruits have to be tough. So downtime in the barracks is when the girls can let loose. With only a few days off a year, this is their home away from home. বেৰেক লাইফত হয় এনেকুৱা যে অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা বিভিন্ন জনগোষ্ঠীৰ ছোৱালীবিলাক আহি কিনে ইয়াত গোট খায়, তেতিয়া সবৰে কি হয় লেংগুৱেজৰ প্ৰব্লেম হয়, তাৰপিছত খানা পিনাৰ প্ৰব্লেম হয়, তো এইবিলাক প্ৰব্লেমৰ মাজতো সবে লাহে লাহে এডজাষ্ট হৈ কিনে সবে এটা ফেমিলিৰ নিচিনাকৈ একগোট হৈ কিনে থাকে ইয়াতে। তাৰপিছত সবে পুৰা ডান্স কৰিব, কোনোবাই এইফালে এটা মাইক বাজি থাকিব, সেইফালে এটা বক্স বাজি থাকিব, ই কিবা গান লগাব, সি কিবা গান লগাব, গৈ কিনে ই তাৰ লগত নাচিব, তাৰপিছত সেই গোটেই সোপা আহি কিনে নাচিব। ইটো সেইটোৰ লগত হেল্প কৰাও হয় কেতিয়াবা, কিছুমানক অসুবিধা হ'লে বা দেৰি হৈ যায়, লেট হৈ যায়, তেতিয়া কাৰোবাৰ যদি কাপোৰ চাপোৰ পিন্ধাৰ ক্ষেত্ৰত, ইউনিফৰ্মৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰব্লেম হৈ যায়, তেতিয়া ইটোৱে সেইটোক বহুত ধুনীয়াকৈ হেল্প কৰি দিয়ে। যদিও মানে কষ্ট থাকে, তথাপিতো ডান্সৰ মাজতে সবে গান গাই ডান্স কৰি কিনে মানে সবে নিজৰ দুখ কষ্টবিলাক পাহৰি যায় আৰু। কেতিয়া দেৰি হৈ যাব? Okay. For some, the difficult road to becoming a Virangana began long before training. Kaberi Kathar wanted to join the Assam police to help support her struggling family. But after marrying at 20, her in-laws had other plans. তাৰপিছত মই যেতিয়া আসাম পুলিচত যিটো মই এতিয়া কৰি আছোঁ, সেইটো জবৰ কথা মই যেতিয়া ক'লোঁ, সিহঁতে মানে মানা কৰিছে যে বোৱাৰী মানুহ যে জব কৰিব নালাগে, তুমি যাব নালাগে বুলি কৈছিল। তো মানা কৰিছিল একেবাৰে মানে জব কৰিবৰ কাৰণে, মানে মনটো বেয়া হ'লেও মানে নিজে মানে আগ্ৰহ হৈ পেলাই মই জবটো এপ্লাই কৰিলোঁ। তো মানে সেইটো কথাটো শুনি পেলাই তেতিয়া মানে সিহঁতে মোক বহুত বেয়া বেয়া মানে গালি দিছে, তো মোৰ মা দেউতাক লৈ ধৰি মানে কথা কৈছে, কথা কৈ পেলাই মোক কৈছে যে তেল ঢালি পেলাই মই তোক মাৰি পেলাম, তই মানে কি হেৰি ইয়াৰ পৰা ওলাই, ৰুমৰ পৰা ওলাই আহ বুলি কৈছে। তো সেনেকুৱা কোৱাৰ পিছত তাৰপিছত মই খিৰিকী এটা আছিল, সৰু খিৰিকী এটা আছিল, সেই খিৰিকীতে মানে জাম মাৰি মই ঘৰৰ পৰা গুচি আহিলোঁ। সঞ্জীৱনী শৰ্গ্যাৰী ৱাজ ড্ৰিভেন টু চাৰ্ভ বাই হাৰ অ'ন চাইল্ডহুড ড্ৰামা অফ ছেক্সুৱেল এছল্ট। কাজিন ব্ৰাদাৰ মোৰ ঘৰৰ ওচৰতে থাকে, কাজিন ব্ৰাদাৰ দাদাৰ বয়সতো বহুত ডাঙৰ হ'ব, চ' আমি যেতিয়া এনেকৈ ৰেষ্ট কৰোঁ নহয়, ৰেষ্ট কৰি থাকি মানে আহে মানে শুই থাকা, চ' শুই থকাত আহে মানে ইফালে সিফালে মানে হাত দিয়ে মানে বেয়া বেয়া জেগাত তেনেকৈ। তো তেতিয়া মানে গম পাই আছিলোঁ যে বেয়া কিবা এটা হৈ আছে বুলি, বাট সৰু আছিলে আৰু একো মানে ক'ব নোৱাৰিছিলোঁ মানে, আৰু যদি কওঁ দেউতা মাক চাগে বিশ্বাস নকৰিব। কাবেৰি লেফ্ট হাৰ মেৰেজ, বাট সঞ্জীৱনী ইজ ষ্টিল কেয়াৰিং দ্য বাৰ্ডেন অফ হাৰ ৰিজৰ্ট। ট্ৰেইনিং উইথ দ্য ভিৰাংগনা হেজ গিভেন দিজ ৱিমেন দ্য ষ্ট্ৰেংথ টু মুভ ফৰৱাৰ্ড
and help protect others from a similar fate. মই এতিয়া বিৰংগনা আহি বহুত সাহস পাইছোঁ আৰু মোৰ লাইফত আগতে যিবিলাক ঘটনা ঘটি আহিছে তো সেইবিলাক ঘটনা যাতে নেক্সট এজনী ছোৱালীৰ মোৰ লাইফত নহওক আগৰ মানে আগতে যিমান কেনে মানে সাহস হোৱা নাছিলে এতিয়া মানে সেইবিলাক চিটুৱেশ্যন আহিলে মানে মই মানে চামনা কৰোঁ ফেচ কৰিব পাৰিম মানে ডাটকৈ চামনা কৰিব পাৰিম মানে যে এইটো ৰং হৈ আছে এতিয়া বুজি পাওঁ তো এতিয়া ফেচ কৰিব পাৰিম এতিয়া মানে আন মানে আৱাজ উঠাব পাৰিম মানে After 3 months of special training, the Virangana are ready to hit the streets. Their job is to constantly be on the lookout for anyone harassing women or causing a scene. कभी कभार ऐसा on the spot कुछ मिल गया मतलब कुछ गलत काम हो रहा है उन लोगों को solution देते कैसे कैसे करते हैं ऐसा करना नहीं चाहिए वो सब बोलते हैं बोलने के बाद अगर नहीं सुना तो फिर हम लोग कभी कभार हो जाता है সোনকালে কৰক ওলাই দিয়ক ইয়াৰ পৰা আপুনি লৈ যাওক কলা হাজযোৰ পিন্ধি মোৰ সঁচাকৈ গৰ্ব অনুভৱ কৰোঁ আৰু প্ৰাউড ফিল কৰোঁ যেনিবা কাৰণ চবেই সকলোৱে প্ৰাউড ফিলেই কৰে বিৰঙনা আহিছে ৱা দ্য কমাণ্ডোজ হেভ অলছ' বিন হেল্পিং টু টেষ্ট আউট এ নিউ কল ৰেছপন্স ছিষ্টেম দেটছ য়েট টু বি ৰোল্ড আউট একৰছ আছাম নমস্কাৰ পুলিচ ইমাৰ্জেঞ্চি 112 হেল্ল' দিছ কল ৱাজ পাৰ্ট অফ এ ড্ৰাই ৰান Once an emergency is recorded, a dispatcher will alert the Virangana to jump into action. Nana, ah, boss, abre, okay, ba, apunga kole ba, heri. Ere kobat case da hoisile, heri, ene ene ke bla accident hoise apunga gompai ne? Oh, kon kinit bar gompai, thik ke? Hoi. Ah, hoi. Thank you. Bujhe ha. देखिए और रात को पेट्रोलिंग देना ये हम लोगों को पसंद है बस कि क्योंकि इसीलिए जो हम लोगों का ये जो सिटी है सिटी में मतलब कोई गलत काम ना हो It's unclear if the Virangana will make an impact on the recorded cases of crimes against women throughout Assam but anecdotally they've noticed a difference within Guwahati নিশ্চয় হৈছে আমি যেতিয়া ফাৰ্ষ্ট আহিছোঁ ডিউটিৰ ক্ষেত্ৰত তেতিয়া ধৰক কিছুমান জেগাত ল'ৰাবিলাকৰ আড্ডা থাকে যেতিয়া আড্ডা হৈ থাকে বা ক'ৰবাত কেতিয়াবা ধৰক ছোৱালী আহি থাকিলে কিছুমানে জোকায় বা এনেকৈ ড্ৰিংকছ চিংকছ কৰি থাকে ফুটপালে চুটপালে ধৰক এনেকৈ যেতিয়া আমাৰ গাড়ীখন দেখা পায় তেওঁলোকে সেইখিনি সময়ত আৰু বিৰংগনা আহিছে বুলি সেইখিনি জেগাৰ পৰা একদম মানে নাইকিয়া হৈ যায় আচ্ছা এটা ধাৰণা ড্ৰিংকটো খতম হোৱাটো যেতিয়া খতম হয় মানে মানে এক্সাইটমেণ্ট আছো হয় ড্ৰেছযোৰ পিন্ধি মানে ডিউটি যাম আৰু কিবা যদি তেনেকৈ দেখা পোৱা ৰাস্তা যাতে সেইটো মানে হেল্প কৰিব পাৰোঁ কোনোবা ছোৱালীক सबसे पहले तो मैं असम गवर्नमेंट जो है उनकी तारीफ करना चाहूंगा कि उन्होंने एक स्पेशल ऐसी फोर्स बनाई जो कि सिर्फ लेडीज की प्रोटेक्शन के लिए है बिल्कुल क्योंकि हम लोग यूजली अगर कमांडोज देखते हैं तो हम लोग मेल कमांडोज देखते हैं लेकिन फर्स्ट टाइम हम लोगों ने एक ऐसा मैं बोलूंगी कि वीडियो देखा है जहां पर हम लोगों ने फीमेल कमांडोज देखी है और उसके पीछे क्या रीजन है मुझे तो बहुत अच्छा लगा और वाकई में औरतों को इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि वो कोई भी ऐसी सिचुएशन हो तो वो उसको हैंडल कर पाए क्योंकि हमारी सोसाइटी की बहुत सारी प्रॉब्लम्स है औरतों को लेकर लेकिन कुछ अच्छी भी है मतलब कुछ पॉजिटिव भी है और कुछ नेगेटिव भी है बट एनीवे जिस तरीके से वीडियो में भी डिस्कस किया गया कि जो एक बैकग्राउंड रहता है और फिर वो आते हैं और अपने लिए और मैं कहती हूँ कि ये सिर्फ अपने लिए आपकी जंग नहीं होती आप बहुत सारे लोगों को इससे निजात दिला देखिए अगर हमने अभी देखी है जो वीडियो देखी है इसमें जो दो तीन जो लेडीज है उन्होंने अपने इंसिडेंट सुनाए तो कोई ना कोई किसी ना किसी जगह से मोटिवेट जरूर हुआ होता है कि वो जो उनके साथ हो चुका है वो आगे किसी और के साथ ये चीजें नहीं होने देंगे बिल्कुल और
और मैं कहती हूँ कि ना आपको अपनी तकदीर बनाने के लिए ना हिम्मत करनी पड़ती है, आपको अपने जो आपके सर्कमस्टांसेस होती हैं उनसे निकलने के लिए एक तो स्टेप लेना पड़ता है, और जहाँ पर आपको मतलब यू नो पीछे सबको छोड़ के अपने लिए एक स्टेप लेकर तो अपनी तकदीर को अपनी किस्मत को बदलना बिल्कुल। और वो स्टेप इस तरह का होता है कि आप सिर्फ आगे ही जा सकते हैं, पीछे मुड़ के वापस आने का कोई आपके पास रास्ता नहीं होता। लेकिन ये लेकिन लेकिन जब ये है कि जब वो आगे चले जाते हैं सक्सेसफुल हो जाते हैं तो पीछे वाले फिर खुद ही साथ आ जाते हैं। बिल्कुल खुद ही साथ, बिल्कुल ये बिल्कुल सही कहा, इस तरह होता है। यहाँ पे मैं एक चीज कहना चाहूंगा, जो उनकी ट्रेनिंग है 3 महीने की वो भी आसान नहीं है, बहुत ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि ट्रेनिंग में जो चीजें सिखाई जाती है खासतौर पर मार्शल आर्ट्स की बात की जाए तो मार्शल आर्ट्स जो है बंदा सीख तो जाता है लेकिन उसमें खुद की जो सेल्फ इंजरी बंदे को होती है वो काफी ज्यादा जो है खतरनाक होती है। और नो डाउट औरतों की हिम्मत है, वो ये सीखती हैं और वो लोगों की प्रोटेक्शन के लिए जैसे वीडियो में बताया गया कि आधी आधी रात को भी जो है वो बाहर होती हैं, तो वाकई एक बहुत बड़ी चीज है, बिल्कुल पावर है ना बिल्कुल। उनको जिस तरीके की ट्रेनिंग दी गई है, उनको जो उनका यूनिफॉर्म है वो एक अपने आप में मैं कहूंगी कि अगले बंदे पर यू नो उसके लिए एक वो होता है ना कि मतलब डर होता है कि हम इनको कुछ नहीं कह सकते। और जैसे कि उन्होंने बोला कि समटाइम्स ऐसा होता है कि जो लोग ऐसे फजूल में बाहर खड़े होते हैं या कोई ऐसे यू नो लड़कियों के मंडला रहे होते हैं तो वो लोग अगर देख लें तो वो लोग वहां से चले जाते हैं। तो मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छी चीज है, होना चाहिए। इवन कि ये सिर्फ मैं कहूंगी कि असम में नहीं, ये पाकिस्तान में भी होना चाहिए, क्योंकि जो एक फीमेल की स्टोरी थी बीच में जो कि उनको काफी मतलब यंग एज में उनके जो कजन की एक स्टोरी थी, बहुत सारी स्टोरीज पाकिस्तान में भी हमें सुनने को मिलती हैं। अब आकर मुझे अच्छी चीज ये लगती है कि लोग इसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि यूजली औरतें बात नहीं कर पाती, वो उसी ट्रॉमा में रहती हैं और वो किसी के साथ वो डिस्कस नहीं कर पाती क्योंकि रिलेशन आपका इतना क्लोज का होता है और यू नो स्पेशली जो आपके इतने करीबी रिश्ते होते हैं ना आपको उनसे ही ज्यादा बच के रहना चाहिए। असल में बात यहाँ पे ये आ जाती है कि अगर औरतें जो है वो बता भी दें ना फिर बहुत सारे सवाल उठ जाते हैं, इज्जतों की बात आ जाती है, एक यू नो मारा मारी तक बात आ जाती है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम मर्द ऐसी सिचुएशन कटनी में बता रही हूँ कि वो ना अपना जो पत्ता है ना वो साफ रखते हैं और औरत पे सारा, क्योंकि बच्ची है, बच्ची क्या बोल सकती है ज्यादा। बिल्कुल मैं वही कह रहा हूँ कि मोस्टली हमारे यहाँ पे पता क्या है फिर इस तरह का सिनेरियो क्रिएट कर दिया जाता है कि उसका जो है ना कोई हल नहीं होता और वो सिर्फ ज्यादा से ज्यादा क्या होता है कि दो परिवार जो होते हैं उनके बीच में सिर्फ बात होना बंद हो जाती है, बाकी उनकी लाइफ चल रही होती है जो कि सरासर गलत है। अगर कहीं पे कुछ गलत हुआ है तो लोगों को जो है उसके बारे में ओपनली जो है वो यानी कि बात करनी चाहिए, बताना चाहिए कि हाँ भाई यहाँ पे हमारे साथ ज्यादती हुई है। लेकिन खैर मैं इस पुलिस की वाकई तारीफ करना चाहूंगा कि ये जो है जो गवर्नमेंट ने ये एक अदारा बनाया है ये औरतों की प्रोटेक्शन के लिए एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। लेकिन मैं यहाँ पे ये भी बात कहना चाहूंगा कि हर चीज फिर उस तरह भी नहीं होती, जब भी कोई केस हो तो दोनों साइड्स को भी देख लेना चाहिए, बराबर नहीं होती, कहीं पे मर्द सही नहीं होते कहीं पर औरतें सही बात नहीं होती, कभी भी नहीं कहती कि औरत हमेशा सही होती है। लेकिन ये कि वाकई में अगर औरतें जिस तरीके से अब ट्रेनिंग ले रही हैं हर चीज में आगे आ रही हैं तो बहुत अच्छा लगता है ये देखकर। मैं हमेशा ये बात सोचती हूँ कि कभी भी जैसे अगर हम लोग फेमिनिज्म की बात करें या कभी मतलब इस तरह की औरतों के राइट्स की बात करें तो मुझे ऐसा लगता है कि हमें तुलना मर्दों से नहीं करनी कि हम लोग मर्दों के बराबर हैं या हम मर्दों से आगे जा सकती हैं। मुझे लगता है हमें तुलना इस चीज में मतलब हमारे सॉरी माइंड में तुलना नहीं, हमारे माइंड में ये चीज होनी चाहिए कि हम लोगों को हर चीज में बस कॉन्ट्रीब्यूट करना है, हमें आगे बढ़ना है। मुझे लगता है कि ये बहुत सारे लोगों में मैं ये चीज देखती भी हूँ जो कहते हैं हम मर्दों के बराबर हैं, हम मर्दों से के बराबर काम कर सकते हैं। मुझे लगता है हमारा कॉम्पिटिशन मर्दों के साथ नहीं है, और तो सोसाइटी में इस तरह की प्रॉब्लम्स रही हैं कि मर्दों ने कभी मतलब एक डोमिनेशन हमेशा मर्दों की रही है, बट मुझे लगता है कि अभी हमें एजुकेट अपने आप को फीमेल को इस तरीके से करना चाहिए कि हम लोगों को हर भाग में हिस्सा लेना है, हमें अपना योगदान देना है rather than कि हम लोग एक कॉम्पिटिशन में लग जाए। मैं यहाँ पे ये कहना चाहूंगा कि जब हम अपने माशरे में यानी कि खासकर जब मर्द एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं ना या कोई मर्द औरत से अपने राइट्स यानी कि बेसिक ह्यूमन राइट्स जो होते हैं उसकी अगर बात कर रहे हो तो वो जो है ना एक लेबल लगा देंगे फेमिनिज्म का कि ये जो है ये फेमिनिस्ट है, ये जो है अपने राइट्स की बात कर रही है। तो
बेसिकली ह्यूमन राइट्स हर इंसान को मिलने चाहिए, बेशक वो मर्द है, बेशक वो औरत है, या बेशक वो ट्रांसजेंडर्स हैं। जो एक बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं वो हर इंसान को मिलने चाहिए, क्योंकि वो उनका हक है। बिल्कुल, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ना देखो हर जगह पर कुछ लोग ऐसे भी सोचते हैं कि चीजें इस तरह से होनी चाहिए जो कि मतलब यू नो वाकई में जिनकी ग्राउंड रियलिटीज उनसी होती हैं, मुझे लगता है कि वो आप वाकई में डाइजेस्ट कर पाते हैं, लेकिन कुछ बहुत ही ज्यादा उसको एग्जैजरेट करके बताते हैं तो चीजें खराब होती हैं। इसलिए बैलेंस रखना इज वेरी इंपॉर्टेंट। और इसके साथ साथ वाकई में सल्यूट है इन लेडीज को, जिस तरीके से वो अपने हालात से बाहर निकल कर या अपने शौक के तौर पर वो आगे आई। और मुझे लगता है कि वाकई में ऐसी और ज्यादा मेरे हाल में मौजम औरतों को आगे आना चाहिए और कमांडोज भी बनना चाहिए। अब तो मेरे ख्याल में कोई ऐसा प्रोफेशन है ही नहीं जहां पर औरतें नजर ना आती। इवन कि हम जब मिलिट्री में देखते हैं, पुलिस फोर्स में देखते हैं, हमें हर जगह जो है बिल्कुल एयरफोर्स, और अगर हम पायलट्स की बात करें तो हमें जो है वो नजर आती पायलट, कमर्शियल प्लेन्स की बात कर रहा हूँ ना। हाँ, जो से ना वो टीचिंग या फिर डॉक्टर, मेडिकल साइंस, यहाँ तक मेरा ख्याल में आप एक सीमित किया हुआ था। लेकिन ये जो है अब औरतें तकरीबन कोई ऐसा फील्ड नहीं है, क्योंकि इंडिया में जो है हमें नजर आता है रेलवे जो लोको पायलट होती है वो भी है फीमेल्स, तो नो डाउट हर प्रोफेशन में औरतों का जो कॉन्ट्रीब्यूशन वो है। लेकिन मुझे लगता है कि पाकिस्तान में अभी भी बहुत सारे ऐसे फील्ड्स हैं जहां पर औरतें काम नहीं कर रही, और जहां पर जैसे अभी लोकोमोटिव का मौजम ने बात करी, और लोकोमोटिव की पायलट अभी तक मैंने बसे लाहौर में कह रही, मतलब पाकिस्तान में नहीं, नाम सुना, मे बी हो, क्योंकि मुझे जैसे डाउट पड़ता है, मैंने सुना हुआ कि एक है। अच्छा, वैसे लेकिन वो अब मैं रिसर्च करूंगा, फिर मैं इन्हें क्लिप भेज दूंगा। तो लास्ट टाइम जब हम लोगों ने एक वीडियो देखी थी मुंबई की थी, जो लोको पायलट उन फीमेल थी, और तो उस टाइम पर हम लोगों ने ये चीज डिस्कस की थी आई थिंक, और उस टाइम पर मौजम ने भी ये बात बोली थी। तो अगर है तो बहुत खुशी की बात है और होना भी चाहिए इंडिया फील्ड में। इंडिया की हम बात करें तो इंडिया में तो लास्ट टाइम हमने जो वीडियो देखी थी वो तो दूसरे शहर की ट्रेन वो चला रही थी, लेकिन उसके अलावा भी जो हमने मुंबई लोकल की मैंने बहुत देर पहले एक क्लिप देखा था, उसमें भी एक लेडी थी जो कि ट्रेन चला रही थी। वेल गाइस, ओवरऑल काफी अच्छी वीडियो थी, बहुत अच्छा लगा ये देखकर, एंड आई होप आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा। और आप में से कितने लोगों को पता था कि ऐसे फीमेल कमांडोज हैं, जरूर बताइएगा कॉमेंट सेक्शन में। और इसी के साथ दें हमें इजाजत, हमारे वीडियो लाइक सब्सक्राइब शेयर एंड कीप अस इन योर प्रेयर्स। गुड बाय।